आया है मारुति का ब्लेनो। इसका जो प्रॉब्लम है स्टीयरिंग स्टेक हो रहा है, देख सकते हैं। ये ड्राइविंग में बहुत दिक्कत होता है, तो जिसके कारण हम लोग को स्टीयरिंग प्रॉपर ओके है बट इसका स्टेक हो रहा है थोड़ा, देख सकते हैं। थोड़ा जाम हो रहा है। गाड़ी को करते स्टार्ट। ये देखिए, वैसे ओके है लेकिन इसमें थोड़ा स्टेक हो रही है, ये प्रॉब्लम है। तो अब इसको करेक्शन करने के लिए इसका स्टीयरिंग कॉलम खोलना पड़ेगा। देख सकते हैं, स्टीयरिंग कॉलम खोल के ही रिपेयरिंग होता है। ये देखते रहिए, मैं दिखा देता हूँ कैसे कैसे खोलना है स्टीयरिंग कॉलम। पहले तो हम लोग इसका कंसोल का ये कंसोल खोलेंगे स्टीयरिंग वाला, उसके बाद इसका कवर खोलेंगे। कवर खोलने के बाद नीचे इसका वायरिंग है, वायरिंग खोल के दिखाऊंगा मैं। तो अभी इसका कपलर कनेक्शन डिस्कनेक्ट करेंगे स्टीयरिंग का। स्टीयरिंग को लॉक करके लेना है, लॉक है हमारा स्टीयरिंग। इसका कपलर कनेक्शन ब्रेक स्विच खोल लेना है क्योंकि टूट जाता है इधर में खोलने का टाइम में। तो इसको पहले ओपन कर देना है, उसके बाद धीरे धीरे इसको निकलना है। ऊपर में दोनों बोल्ट खोल देना है और नीचे का एक 14 का बोल्ट आएगा सेंटर में, ये वाला ये भी खोल देना है। स्टीयरिंग कॉलम खोल दिया है। अभी एक एक इसका स्पेयर पार्ट अलग अलग करके इसको खोलेंगे। लगा देगा एक बार वैसी खाते से वो। अभी हमारा स्टीयरिंग कॉलम प्रॉपरली ग्रीजिंग हो चुका है एंड फिटिंग भी कर दिया है। इसका सप्लाई कनेक्शन और इसका रैक का बोल्ट अभी लगाना बाकी है। हमारा देख सकते हैं ग्रीजिंग हो चुका है। कि देख सकते हैं हमारा डीटीसी भी क्लियर है, प्लास्टर पैनल में भी कोई चेक लाइट नहीं है और डीटीसी भी चेक कर दिया, ओके है। कॉलम हमारा ग्रीजिंग हो चुका है, अभी स्टेक नहीं है, देख सकते हैं। अभी इसको कैलिब्रेशन करेंगे, कैलिब्रेशन बाकी है। गिरा बहुत अभी कोई नॉइज नहीं है, देख सकते हैं, बिल्कुल ओके है।